अरे ये क्या पड़ा है रोड के किनारे? ओह, ये तो कंक्रीट मिक्सर ट्रक, चलो इसे घर लेकर चलते हैं। अरे राहुल जी, आप फिर से रोड से कबाड़ उठा लाए। आपको पता है ना, आज हमारे बेटे अभिषेक का बर्थडे है। आज वह पूरे 7 साल का हो गया है और हमें उसके बर्थडे की तैयारी भी करनी है। और अरे ममता जी, आपको तो पता ही है मेरा काम धंधा बंद हो गया है। अब रोजगार की टेंशन तो लगी ही रहती है। राहुल जी, आप हमेशा काम धंधे की सोच में ही फंसे रहते हो। दुनिया कितनी आगे निकल गई है और आप वहीं के वहीं अटके हो। आप भी अपना यूट्यूब चैनल बना लो और वीडियो डालना शुरू करो। लेकिन ममता जी, लोग तो सिर्फ नाच गाने वाले वीडियो पे लाइक करते हैं, मेहनत करने वालों को कौन देखता है? हाँ, आपकी बात सही है, लेकिन इस बार फर्क आएगा। जो भी बच्चे और लोग ये वीडियो देखेंगे, सब लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट भी करेंगे, क्योंकि मेहनत की कीमत देर से ही सही लेकिन मिलती जरूर है।